इस बेचारी बिल्ली की पीछे की दोनों टांगे टूटी थी और ये अपनी आगे की टांगों पर चलकर लोगों के घर के बाहर जाकर खाना मांगती थी। और जब कोई इसे पकड़ने की कोशिश करता तो ये भाग जाती थी और छुप जाती थी। लेकिन सल्यूट है इस आदमी को जिसने इसे पहले ढूंढा, उसे वहाँ से निकाला, एक डब्बे में डाला और उसे हॉस्पिटल लेके चले गए। लेकिन वहाँ एक्सरे में देखा गया कि बिल्ली की टांगे टूट चुकी हैं, इसलिए उसका पहले ट्रीटमेंट किया जाता है, उसे इंजेक्शन दिए जाते हैं और रिकवरी के लिए उसे गर्म जगह पर रख दिया जाता है। और जैसे ही वो उठती है थोड़ी एक्टिव तो जरूर लगती है और अब तो वो खेलने भी लग पड़ी थी। उसके दिल में डर भी नहीं दिख रहा था। लेकिन दुख इस बात का था कि ये बेचारी बिल्ली अपनी दोनों टांगों से हाथ धो बैठी थी।